अच्छा जी, आप लोग सोच रहे होंगे कि ये क्या बना दिया सुबह सुबह ही। एक्चुअली ये बन रही है खांसी की दवाई। और इस एक्चुअली ना ये पेड़ों पे लगते हैं, ये पेड़ों पे लगते हैं और बिल्कुल जैसे चुहारे नहीं होते उस तरीके के होते हैं। इसको हम लोग अपनी भाषा में बोलते हैं हरड़ी, हरड़ी बोलते हैं। और जगह क्या बोलते हैं मुझे नहीं पता। एक्चुअली मुझे दिखाना था आपको, लेकिन इन्होंने ना तब तक इनको कट कर दिया तोड़ के और पानी में भिगो दिया था थोड़ा सा नमक डाल करके। अभी इसको भून रहे हैं हल्का हल्का सा। और अभी इसमें और क्या ऐड करेंगे आप? काला नमक, हाँ वो तो लगती है। काला नमक करेंगे। फिर उसके बाद और बना रहे हैं मेरे पति देव जी, ये देखिए सुबह सुबह ही स्माइल पास। तो चलिए अभी जो है ना बना लेते हैं खांसी की दवाई। एक्चुअली इनको बहुत ज़्यादा खुश्क खांसी होगी, तो आप लोगों को मैं ये बताती हूँ कि मैं यही बोलना चाहती थी, पहले भी लेके आए, इससे काफ़ी फ़र्क पड़ा इनको। खांसी जो है बहुत तेज़ खांसी भी हो ना, जो बिल्कुल नहीं जा रही हो, तो इससे जो है काफ़ी असर हुआ। तो आप लोग भी कभी जो है घरेलू नुस्खा यूज़ कीजिएगा। आप लोगों के भी होते होंगे इस तरीके के पेड़, तो दिखाऊंगी मैं आपको। इसका जो बीज है वो भी दिखाऊंगी। तो फिर ठीक है, अभी बना लेते हैं दवाई। और घर पर ही बना दी पतिदेव जी ने। तो चलिए इसको भून लेते हैं अच्छे से, फिर इसको पीस लेंगे। ठीक है, इसका पाउडर बना लेंगे। और आप लोग चाहे तो इसमें मूंगफली भी डाल सकते हैं। ठीक है, वो तो डाली थे ना मूंगफली, वो भी अच्छी होती है ना, पर हमने नहीं डाली इसमें। ठीक है, और एक और होता है इसमें, हम तो अपनी लोकल भाषा बोलते हैं, बेड़ी बोलते हैं उसको। ठीक है, इसके पौधे मैं आप लोगों को दिखाऊंगी अगर नज़दीक कहीं मिलेगी। ये तो कहीं दोस्त से लेके आए ना, और अंकल जी से लेके आए। हाँ दोस्त नहीं थे, कहते अंकल जी थे, उन्होंने बताया था इनको ये दवाई और बहुत ही अच्छी असरदार रही। तो चलिए, इनकी खांसी तो काफ़ी ज़्यादा, वरना इनको ना 2 महीने हो गए थे जो खांसी बहुत तेज़ थी, और अब जो है काफ़ी असर हो गया। इसका पाउडर इन्होंने इसका चूर्ण बना करके खाया तो बहुत अच्छा रहा। तो चलिए जी बना लेते हैं इसको। तो ये देखिए कुछ इस तरह से जो है ये भून लिए हैं, अभी इन्हें सूखने देंगे और फिर मिक्सी में इसको पीस लेंगे, इसका एक चूर्ण बना देंगे। ठीक है, फिर दिखाऊंगी मैं आपको। क्या हुआ बेटा? हर जी क्या धमाका कर दिया भाई, है ये क्या हुआ? क्या हुआ, ये हार गए? हाँ हाँ देती हूँ खाना। हर्षु हार गए। तो चलिए जी, अभी ब्लॉग की शुरुआत कहाँ से कर रहे हैं हम लोग? इससे नहीं, कहाँ से कर रहे हैं? अभी शाम से कर रहे हैं। ठीक है, और डिनर में क्या बना है? दाल चावल। आज हम बनाए हैं आलू मटर। हाँ जी, और साथ में चावल चपाती। तो भाई सुबह सुबह ही भगवान जी ने ना अपना दूसरा ही रुख बदल दिया है। हवा देखो कितनी तेज चल रही है, बहुत तेज हवा चल रही है आज सुबह सुबह ही। और रात को भी बहुत ज़्यादा हवा थी। पशु को मैंने चरने के लिए छोड़ दिया है। पुन्नू रानी उधर चली गई है और कालू रानी इधर और गुन्नू रानी इधर है। ठीक है, तो अभी जो है हवा भी चल रही है और मैंने क्या किया, गोबर भी उठा लिया। सॉरी हर्षु, और हर्षु आ चुका है यहाँ पे। गुड मॉर्निंग। देखो अभी तक किसने मुंह भी नहीं धोया, और मैंने गोबर वगैरह उठा लिया यहाँ पे। बस मैट मुझे धोने हैं, तो सुबह सुबह का जो काम है ना वो निपट गया है? हाँ वो भी लेके चलो। अच्छा, सूर्य भगवान जी भी आज धुंधले से लग रहे हैं। वो क्यों? क्योंकि आज मौसम कुछ ऐसा ही है। तो चलते हैं अभी घर की तरफ, और देखो किस तरीके का मौसम हो चुका है। अच्छा, मुझे कल धर्मशाला से एक प्यारी सी गुड़िया है, धर्मशाला से नहीं, हाँ से मेरी एक प्यारी सी सब्सक्राइबर है, उन्होंने मुझसे कहा था कि आंटी जी कहते हैं यहाँ पे बारिश हो रही है, मौसम बन चुका है। तो बेटा यहाँ पर तो कल से लेके मौसम तो है, लेकिन बारिश बिल्कुल भी नहीं हो रही है। अभी हल्की हल्की सी धूप खिली हुई है। अभी चलते हैं घर की तरफ, और चलो जी। हवा की आवाज़ तो आप लोगों को सुनाई दे रही होगी, कितनी तेज हवा चली हुई हमारे यहाँ पे। लेकिन सुबह सुबह जो काम निपट जाता है ना वो बहुत ही अच्छा रहता है। बहुत तेज हवा। हर्ष बेटा आराम से बैठना है ना। सुबह से देखो क्या मौसम बन के रखा था ना, और अभी देखो किस तरीके की धूप आ गई है। मैंने पशु को नहला दिया था, अभी इनको बांधने जा रही हूँ। ठीक है, अभी मैं खुद भी नहा के फ्रेश हो चुकी हूँ। अभी मुझे जाना है नेचुरल पानी लाने के लिए। आप लोगों को पता है कि मैं जो हूँ ना यहाँ नेचुरल पानी लेके आती हूँ, वही हम लोग पीते हैं ज़्यादातर। तो अभी चलते हैं, पशु को बांध लेते हैं, उसके बाद मिलती हूँ आप लोगों के साथ। हर्ष जो है घर पर है, और आयुष जो है वो कालू रानी को चराने के लिए लेके गया है। एक्चुअली गाँव का ही एक बेटा है,
यहीं, तो वो भी गया था, उसने उसको बुला लिया और इसने गाय खोली और चला गया। तो चलिए अभी पशु को बांध लेती हूँ, और हाँ मुझे और काम भी करना है, वो दिखाती हूँ मैं आपको। इस तरह से ना धूप हो रखी है, बहुत ज़्यादा धूप हो रखी है अभी भी। चलिए पहले मैं पशु को बांध लेती हूँ। पुन्नू रानी उठ जा, अंदर नहीं जाना, नहा के बिल्कुल फ्रेश हो चुकी है अभी, है ना। उठ, चल चल अंदर, उठ जा उठ जा उठ जा। पहले ना इसकी रस्सी खोल लेते हैं और चल, अच्छा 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 अच्छा, चलो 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 अंदर चलते हैं। अब धूप बहुत तेज हो गई है ना, और धूप में इनको रखना थोड़ा कम है। अच्छा कहीं पे आवाज आ रही है लकड़ी कटने की, शायद लकड़ी काट रहे कोई, सुनाई दे रही होगी आपको भी। अच्छा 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 अच्छा, चल चल चल। हाँ और ये देखो हर्ष की हालत, पर्दा उड़ रहा था यहाँ पे और उसने क्या किया, यहाँ पे पत्थर ही पत्थर कस गया। इनको भी उठा लेंगे, पहले इसको बांध लेती हूँ मैं। क्यों पुन्नू रानी? ये पर्दा इसलिए लगाया मैंने यहाँ पर ना, क्योंकि धूप आती बाहर से तो पशु को मक्खी वगैरह खा लेती। ठीक है, इनको बांध लेती पहले मैं, है ना। बहुत सुंदर सुंदर हो गई, भी गोरी गोरी होगी मेरी पुन्नू रानी, है ना। नहा के बिल्कुल फ्रेश हो गई, है ना। हाँ क्या क्या हुआ? चलिए अभी दूसरी को लेके आती, फिर इनको घास दूंगी। इसको भी खोल लेती हूँ, अंदर अंदर। चलिए जी कुंडी लगा देती है यहाँ पर, और पानी मैंने भर के रख दिया। अभी दूसरी गाय चढ़ के आएगी ना, इसको पानी हो जाएगा। बहुत तेज हो गई है ना, तो अभी मुझे पानी लेके आना है, वो मैंने बताया। और काम मुझे क्या करना था एक्चुअली, मुझसे ना यहाँ पर जो ये प्याज की पंखुड़ी होती है ना, ये बोला था किसी ने कि मुझे भी देना, आप लोगों के बहुत हो गई है और थोड़ी थोड़ी बड़ी हो गई है, और मौसम देखिए कितना बड़ा ज़बरदस्त है। तो चलिए पहले निकाल लेती हूँ मैं इसको, ठीक है। तो कुछ इस तरह से इसको थोड़ा ऊपर ऊपर से मैं इसको तोड़ दूँगी, और अलग अलग साइड से लेंगे, ठीक है। इसका वो लोग ना साग बनाएंगे, तब मांगी थी उन्होंने कि हम लोगों को साग बनाना है तो आप दे देना इसको। तो चलिए चल पड़े हैं हम दोनों पानी लाने के लिए। से हाय कैसी कैसी हाय कर रहा है, ओहो बंदर। तो चलिए अभी चलते हैं हम लोग और लेके आते हैं शुद्ध जल। क्यों हर आराम से आना यहाँ से, ठीक है। पेड़ की टहनी गिर गई यहाँ पे, हवा से। यहाँ पे रात को हवा बहुत तेज चली हुई थी, देखो कहाँ से गिर गई ये, ऊपर से कहाँ, हाँ इस पेड़ से गिरी हुई है ना। चल चलते फिर, आराम से आइयो, ठीक है, गिरना नहीं है। धूप भी बहुत तेज है, आराम आराम से आओ। और यहाँ पे लगा हुआ पानी, हर से ऐसे मत करो। और ये रहा मेरे गांव का व्यू। पानी पी रहा है भाई। और ये रहा यहाँ का नेचुरल पानी। तो चलो भी हर्ष फटाफट से पी लो पानी। और अभी कहाँ जाना है, पानी लेकर के भी जाना है ना। चलो फिर। ये देखिए जी हमारी गुड़िया रानी यहाँ पर सूट में फर्स्ट टाइम, और ये प्याज कट कर रही है। सूट में पहनती है, मैंने तो जीन में देखा इसको जाता है, लेकिन हाँ बहुत नाइस है, ये बहुत अच्छी लग रही सूट में। हाँ मिर्च लग रही तेरे को। तो ये प्याज कट कर रही है, और ये देखिए जी खाली बोतल लेके आ गया। इसकी चालाकी देखिए आपने, इसने क्या किया, ये बोतल लेके आया ना, और इसमें पहले जीभ लगा ली अपनी, ताकि कोई जूठा नहीं करे। इसको भी देंगे हम, इसको कुछ भी नहीं देना, ठीक है। हाँ पहले पैकेट में मुंह लगा देंगे। हाँ और फिर इसको बोलेंगे कि जूठा है ये, ठीक है। लगा देगा ना। अपने भाड़ते हैं नहीं, घर में भाड़ गए। मैंने भी तो क्या करना, पहले एक करके ले लेना, उसमें डाल देना, जब मेरा हो गया वो बहुत चालू है। पानी लाने के बाद ना हम लोग चल पड़े हैं अब चाय लेकर के। देखो ठंडा ठंडा पानी दिया ना, और अब चाय लेके जा रहे हैं। हर्ष जो है पानी दे के आया था, और आयुष जो है पशु चरा के आ गया है। मेरा बच्चा आज नहाया भी नहीं अभी। हर्ष कब नहाना?
हर्ष कब नहाना? हाँ, सुबह 7:30 बजे का चला गया था ये पशु लेके। और 12 कहाँ यार, ज़्यादा टाइम हो गया। अच्छा, तो धूप तो बहुत तेज़ है और चाय देखो इतनी धूप है ना, गर्मी को गर्मी मारती है, वही बात है। तो चलिए अभी चाय लेके जाते हैं इनको, काम वालों को, और फिर करते हैं और काम। करोगे मेरे साथ जा करके? अच्छा, मेरे मायके से फ़ोन आया था, फिर वहाँ पे बुलाया है। आप लोगों को पता, मेरे ताऊ जी की जो है वो धर्म शांति वहाँ पर, तो फिर ये बोल रहा है कि मुझे जाना है वहाँ पर, स्कूल भी है बच्चों के, तो देखते हैं क्या बनता है। आइयो, आ जाओ बेटा। और इसको भी इसने क्या किया, मिट्ठू लेके आया ना अपनी नई चीज़ें। अभी दूसरे को भी हो गया कि मुझे भी लेनी, तो बच्चों में फ़र्क नहीं रख सकते ना, तो अभी चलो, रखना भी नहीं चाहिए बच्चों में फ़र्क। अभी से जब इनको बराबरी का हम लोग सिखाएंगे ना, तभी ये एक दूसरे का सम्मान भी करेंगे और एक दूसरे की रिस्पेक्ट भी करेंगे। दोनों की वैल्यू बराबर है। जाओ जल्दी से बेटा, चलते अभी। धूप तो देखो कितनी तेज़ है। और ये देखिए वहाँ पर मेरे पति देव जी कर रहे हैं कार्य। ला जी, आ गए हम चाय लेकर के। चलिए अभी चाय दे देते हैं, निकाल दो चाय। क्या मैंने पनीर दिया तेरे को? यार बिस्किट इलायची वाले है ना, कर दे इसका ऑपरेशन अब फटाफट। हाँ, कर दिया ना, तेरे को नहीं है, तूने खा ली है, इनको दे दिया। फ्री में खाना बंदा। ये अभी कर लेते हैं लंच की तैयारी, और बनाए हैं दले चने की दाल। क्या कर रहे हो बेटे? चने की दाल है इसमें बनाई हुई, और तड़का लगा लेते हैं पहले। पर टमाटर और प्याज कट कर दिए हैं। मामा क्या डाला आपने इसमें? इसमें मैंने प्याज डाल दिया, और हरी पत्तियां प्याज की होती ना जो, वो डाली मैंने। और कुछ नहीं, कुकर बहुत पुराना है हमारा, इसकी देखो डंडी भी गिर गई है ना। हाँ। तो आज हम इसमें तड़का लगा रहे हैं, ठीक है। और दीदी कुकर में क्या है? इसमें दालें डाली हुई, अभी इसमें तड़का लगाएंगे। और ये क्या है? टमाटर। टमाटर कट किए।